बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं रिजवान अख्तर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दुबई ऑटोज़। डियर व्यूवर्स, इस वक्त पाकिस्तानी मार्केट में बहुत से ऑयल ब्रांड आ गए हैं और इनमें से ये सिलेक्ट करना कि कौन सा ऑयल मेरी मोटरसाइकिल के लिए बेहतर है, इसका इंतखाब हर मोटर बाइक यूज़र के लिए बहुत मुश्किल है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। ऑयल ब्रांड की बात करें तो इस वक्त पाकिस्तान में बहुत से ब्रांड लॉन्च हो चुके हैं और बाइक यूजर इन ब्रांड्स को इस्तेमाल कर रहे हैं, जिनमें कार्टेक्स, शेल, टोटल और पीएसओ जिक शामिल हैं। अगर आप एक बेहतरीन और मियारी इंजन ऑयल की बात करते हैं तो हेवोलिन का नाम सबसे टॉप पर आएगा, क्योंकि ये ऑयल मोटरसाइकिल में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला इंजन ऑयल है। हेवोलिन इंजन ऑयल कारकर्दगी के लिहाज से बेहतरीन और काबिल इत्मीनान है। होंडा CG125 के लिए प्रीवियसली 20W50 API SG इस्तेमाल किया जाता था, जो कि सिर्फ इंजन ऑयल है। यह ऑयल क्लच और गियर के अलावा इंजन की वेयर एंड टियर में कारआमद साबित होता था। इस ऑयल के इस्तेमाल से क्लच और गियर में हार्ड शिफ्टिंग, क्लच का भारी होना शामिल था। काफी इंतजार के बाद हेवोलिन ने CG125 के लिए 20W50 API SN जैसो NA2 लॉन्च किया, जो कि इंजन में मौजूद क्लच और गियर को स्मूथ शिफ्टिंग में कारआमद साबित होता है। इसके साथ साथ इंजन टेम्परेचर और वियर एंड टियर को कम करता है, जिससे इंजन चले लंबे अरसे तक। हेवोलिन 20W50 के इंटरवल की बात करें तो इसे 1000 किलोमीटर या 3 माह के दुरानिये में तब्दील कर देना चाहिए, क्योंकि ये माइलेज और दुरानिया पाकिस्तानी एनवायरनमेंट के मुताबिक बताया जा रहा है। मजीद मालूमात के लिए कमेंट्स में मैसेज करें। बेहतर रहनुमाई के लिए हम आपकी क्यूरीज के मुंतजिर रहेंगे। रिजवान अख्तर को दें इजाजत। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ फिर दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।